हेलो गाइस, आज हम वीडियो में बताने वाले हैं कि जो हमारा सैमसंग गैलेक्सी M15 5G फ़ोन है, तो सैमसंग गैलेक्सी M15 5G फ़ोन की सेटिंग्स पे जाकर आप कैसे फ़ोन में कॉल रिंगटोन्स को सेट कैसे कर सकते हैं और कॉलिंग रिंगटोन्स को आप कैसे लगा सकते हैं, तो आज हम बताने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो आइकन शो हो रहे हैं, तो आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही सेटिंग्स ओपन हो जाएगी। साउंड एंड वाइब्रेशन पे जाना है, फिर आपको रिंगटोन्स पे जाना है। रिंगटोन्स पे जो भी रिंगटोन आप सेट करना चाहते हैं फ़ोन में, तो इस तरीके से आप लगा सकते हैं और आप कॉलिंग रिंगटोन्स को सेट करके अपने फ़ोन की इनकमिंग कॉल्स पे शो कर सकते हैं। तो इस तरीके से कॉल रिंगटोन सेट कर पाएंगे। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू।